क्या आप जानते हैं हवाई जहाज में पैसेंजर का सामान कहां पर रखा जाता है? आप सभी ने देखा होगा कि प्लेन में यात्रियों को बैठने के लिए जगह होती है, लेकिन भारी सामान को रखने के लिए कोई जगह नहीं होती। ऐसे में क्या यात्रियों के सामान को दूसरे प्लेन से पहुंचाया जाता है? चलिए जानते हैं। बता दें कि एरोप्लेन में लिमिटेड सामान ले जाने की ही परमिशन होती है। हवाई जहाज में यात्रा करते समय एक व्यक्ति को 15 किलो सामान ले जाने की अनुमति होती है और वही 7 किलो का अलग से हैंडबैग ले जा सकते हैं। अगर कोई इससे ज्यादा सामान ले जाना चाहता है तो हर 1 किलो वजन पर उसको चार्ज देना पड़ेगा। और हवाई जहाज में पैसेंजर के बड़े बैग रखने के लिए प्लेन के नीचे के हिस्से में एक कंटेनर बना होता है, जिसमें सामान के लिए काफी